दोस्तों श्री गणेशाय। दोस्तों आयुर्वेद में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी को ज़रूर दबा लें जिससे आप सभी को नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों आज हम अनार के बारे में बात करेंगे। अनार किस किस बीमारी में काम आता है उन सभी के बारे में बताएंगे आप लोगों को। दोस्तों चलिए अनार के बारे में आज हम बताते हैं। इसका नाम संस्कृत में दाड़िम लोहित पुष्पक दंतबीज, हिंदी में नाम अनार। सामान्य परिचय आप देख लीजिए। हमारे देश में अनार का पेड़ सभी जगह उगाया जाता है। अफ़गानिस्तान और भारत के उत्तरी भाग में पैदा होने वाले अनार बहुत रसीले और अच्छी किस्म के होते हैं। अनार के पेड़ कई शाखाओं से युक्त लगभग 6 मीटर ऊंचे होते हैं। इसकी छाल चिकनी, पतली, पीली या गहरी भूरे रंग की होती है। इसके पत्ते कुछ लंबे व कम चौड़े होते हैं तथा फूल नारंगी व लाल रंग के, कभी कभी पीले 5-7 पंखुड़ियों से युक्त एकल या 3-4 के गुच्छे में होते हैं। अनार के फल गोलाकार लगभग 2 इंच व्यास का होता है। इसके फल का छिलका हटाने के बाद सफ़ेद, लाल या गुलाबी रंग के रसीले दाने होते हैं। रस की दृष्टि से यह फल मीठा, और खट्टा 3 प्रकार का होता है। अनार का केवल फल ही नहीं बल्कि इसका पेड़ भी औषधीय गुण के भरपूर होता है। फल ही अपेक्षा कली व छिलके में अधिक गुण पाए जाते हैं। रंग अनार का छिलका लाल, हरा और इसका दाना लाल और सफ़ेद होता है। स्वाद अनार का फल खट्टा, मीठा और फीका होता है। स्वरूप यह एक मध्यम आकार का पेड़ है जो भारत के प्रत्येक स्थान में मिलता है। पंजाब और अफ़गानिस्तान की तरफ का अनार अधिक मीठा होता है। स्वभाव इसकी प्रकृति शीतल होती है। मात्रा खुराक अनार के फल का रस 20 से 25 मिलीलीटर, बीजों का चूर्ण 6 से 9 ग्राम, छाल का चूर्ण 3 से 5 ग्राम, पुष्प कल का 4 से 5 ग्राम। हानिकारक सभी प्रकार के अनार शीत प्रकृति वालों के लिए हानिकारक होते हैं। मीठा अनार बुखार वालों को, खट्टा और फीका अनार सर्द मिजाज वालों के लिए हानिकारक होता है। गुण अनार के सेवन से शरीर में खून की कमी दूर हो जाती है। यह पेट को नरम करता है, मूत्र लाता है, हृदय के लिए लाभदायक होता है, प्यास को खत्म करता है, धातु को पुष्ट करता है, शरीर के प्रत्येक अंग का पोषण करता है। यह विभिन्न रोगों में उपयोगी होता है। अनार दाना का बारीक चूर्ण स्वादिष्ट, भोजन पचाने वाला और भूख बढ़ाने वाला होता है तथा यह मंदागी, वायुगोला, अपच, अतिसार, गले के रोग, कमजोरी और खांसी में लाभकारी होता है। वैज्ञानिक मतानुसार अनार दाने में आर्द्रता 78%, कार्बोहाइड्रेट 14.5%, प्रोटीन 1.6%, वसा 0.1% होती है। इसके अलावा फास्फोरस, कैल्शियम, सोडियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, अल्कजेलिम, अम्ल, तांबा, लोहा, गंधक, टैनिन, शर्करा, विटामिन होते हैं। फल की छाल में 25%, तने के गूदे में 25% तक, पत्तियों में 11% और जड़ की छाल में 28% टैनिन होता है।
विभिन्न रोगों में अनार से उपचार। विभिन्न रोगों में अनार से उपचार। नाक से खून आना या नक्सीर, शरीर की कमी, शरीर की गर्मी, चेहरे का सौद, दांत से खून आना, उल्टी, ये सभी अनार के लक्षण थे। दोस्तों, हमारा चैनल अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, हम आगे आगे आपको हर बीमारी के लक्षण बताएंगे, दवा भी बताएंगे। दोस्तों, वीडियो पूरा देखें, अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें।